بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شو هذا يا إخوان؟ بسم الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا. ये काफ़ी दिनों से ये लड़का ऐसे ही कर रहा था। आज इनके घर में कच्चा गोश्त आया तो इन्हें नहीं पता था कि ये मसला बन जाएगा। ये आप देख सकते इसके जो शापर के अंदर भी कच्चा गोश्त है और ये एक घर के कोने के अंदर बैठकर खा रहा है। तो हम आगे जाते हैं तो हमें ये पत्थर वगैरह उठा कर हमारी तरफ फेंकता है। ये आप इसकी आवाज़ें भी सुन सकते हैं, कैसी अजीब अजीब सी। अस्तगफिरुल्लाह। ये आप देख सकते हैं जैसे कोई जानवर हो। ये काफ़ी दिनों से ऐसे ही कर रहा है, लेकिन आज इसने तो अजीब सा ये वाकया हमारे सामने आया है। ये आप देखें ये क्या कर रहा है ये लड़का। थोड़ा सा हम आपको नजदीक जूम करके दिखाते हैं।
ये आसपास इस कब्रिस्तान के एक खाली मैदान है, तो ये उसकी तरफ जा रहा है। रुक जाएं, रुक जाएं। ये आप देख सकते हैं आगे तो एक खाली प्लाट है, ये उसकी तरफ जा रहा है। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं अब इसने हमारी तरफ मुंह कर लिया और इसका मुंह नीचे की तरफ है। तो हम जैसे इसके पास जाने की कोशिश करते हैं और ये आगे को चलना शुरू कर देता है। और बड़ी अजीब सी इसकी शक्ल है, ब्लैक कलर की। मैं कुछ भी इसकी शक्ल पे नज़र नहीं आ रहा। तो काफ़ी इधर मोहल्ले वाले इससे डरे हुए हैं। ये आप देख सकते हैं ये वट्टे वगैरह भी आ रहे हैं। जैसे हमने इसके करीब जाने की कोशिश की, ये देखें, तो हमें नहीं लगता कि हमें आगे जाना चाहिए। ये पत्थर वगैरह आ रहे हैं। जैसे हम इसके पास जाने की कोशिश करते हैं, ये पत्थर वगैरह आना शुरू हो जाते हैं। ये आप देख सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि हमें इधर से पीछे जाना चाहिए और किसी बुजुर्ग को लाना चाहिए, वो ही देखेगा इधर आके। अब हमारे बिल्कुल सामने की तरफ ये खड़ा हुआ है और इसका चेहरा बिल्कुल ब्लैक है, कोई चीज़ इसकी नज़र नहीं आ रही। ये देखें ना, ये पत्थर वगैरह भी आ रहे हैं। ये आप देख सकते हैं, कोई चीज़ नहीं और पत्थर आ रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि हमें थोड़ा सा इसके नज़दीक जाकर देखना चाहिए। ये तो चीज़ हमारी तरफ ही आ रही है। ये आप देख सकते हैं, ये चीज़ हमारी तरफ ही आ रही है और हम इसके नज़दीक जाने के बजाय ये हमारी तरफ ही आ रही है उल्टा। तो मेरा ख्याल है कि हमारे लिए ये बिल्कुल सेफ नहीं है।